बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एस के फूड डायरीज़ में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। अल्लाह ताला मेरे तमाम देखने और चाहने वालों के रिज़्क में इजाफ़ा फ़रमाए, आमीन सुम आमीन। तो आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ चिकन कढ़ाई की बहुत ही ज़्यादा आसान रेसिपी। और इस चिकन कढ़ाई को बहुत ही ज़्यादा कम मसाला जात में बनाया जाता है। बनने के बाद ये चिकन कढ़ाई बहुत ही लजीज बनती है। तो आपने इस रेसिपी को लाजमी ट्राई करना है और मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो इस चिकन कढ़ाई को तैयार करने के लिए सबसे पहले हमने चिकन को एक बाउल में पानी डालकर उसमें 4 से 5 खाने के चम्मच सिरका ऐड करना है और उसमें हमने इसको डिप करके 10 से 15 मिनट के लिए रखना है। उसके बाद अच्छे तरीके से वॉश कर लें और स्टेन कर लें। इससे चिकन कढ़ाई बनने के बाद बहुत ही टेंडर और जूसी बनती है। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में 1 कप के करीब ऑयल यूज़ किया है। ऑयल चिकन कढ़ाई या कोई भी कढ़ाई बनाएं तो उसमें मोस्टली ज़्यादा यूज़ होता है। उसमें हमने 2 बड़े प्याज जो हैं मीडियम साइज़ के, उनको हमने रफली चॉप कर लिया है। अच्छे से चॉप करके हमने इनको अब फ्राई करना है। और फ्राई हमने इनको गोल्डन ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि उससे हमारी जो चिकन कढ़ाई है वो ब्राउन कलर की बनेगी। तो हमें बिल्कुल भी ब्राउन नहीं चाहिए। हमें प्याज का जो कलर है वो हमें लाइट पिंकिश सा कलर होना चाहिए। ज़्यादा इसको फ्राई नहीं करना। अच्छे से इसको मिक्स करना है हाई फ्लेम पे। और जो प्याज का कलर है ना, वो ये देखें जी कितना अच्छा लाइट पिंकिश हो गया है। अब हमने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करना है, जो कि 2 खाने के चम्मच हमने इसमें ऐड किया है। 2 खाने के चम्मच लहसुन अदरक पेस्ट ऐड करने के बाद हम इसमें चिकन शामिल करेंगे, जिसको हमने अच्छी तरह से धो के स्टेन कर रखा है। वो ऐड करने के बाद हमने ये देखें जी 1 kg के करीब हमारे पास चिकन है, ये हमने बीच में ऐड करना है। और इसको हाई फ्लेम पे हमने 7 से 8 मिनट के लिए इसको अच्छे तरीके से इसकी भुनाई करनी है, ताकि जो चिकन का कच्चापन है वो भी दूर हो जाए और जो चिकन में स्मेल आती है वो भी इसकी ख़त्म हो जाए। तो हाई फ्लेम पे आपने इसको अच्छे तरीके से फ्राई करना है। कोशिश करें कि आपका जो प्याज और लहसुन अदरक है वो आपके कढ़ाई के साथ नहीं लगना चाहिए। आपने मुसलसल चम्मच चलाते जाना है और इसको अच्छे तरीके से फ्राई करना है। इसमें हमने फिर ऐड किया है 1 खाने का चम्मच नमक ऐड किया है। नमक आप हस्बे ज़ायका भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमने इसको अच्छे तरीके से फ्राई करना है, यहाँ तक कि हमारा जो चिकन है वो अच्छे तरीके से फ्राई होने के बाद गोल्डन कलर में हो जाए। तो ये देखें जी हमारा ऑयल है वो भी सेपरेट होने लगा है और जो हमारे चिकन का कलर है वो भी बहुत अच्छा गोल्डन हो चुका है। ठीक है, अब हमने इसमें सेपरेट दरमियान में थोड़ी सी स्पेस बना के उसमें 1/2 कप के करीब पानी ऐड किया है। ये मेरे पास टमाटर हैं लाल रंग के, कोशिश करें कि आपके पास टमाटर होने चाहिए। इसका मैंने ऊपर वाला हिस्सा रिमूव करके इनको 2 पीसेस में कट कर लिया है और हमने इस तरह से इसको कढ़ाई में प्लेस कर देना है। तमाम टमाटर इसमें अच्छे तरीके से फैला के इस तरह से, और हमने इसको ढककर 7 से 8 मिनट के लिए रख देना है, ताकि ये जो टमाटर का छिलका है ये नरम होने के बाद उतर जाए और हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाएं और चिकन कढ़ाई की जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छे से बनेगी। तो ये देखें जी टमाटर के ऊपर से छिलका जो है ना वो हट रहा है, ये हम इसको रिमूव कर लेंगे। तमाम टमाटर के ऊपर से जो छिलका है वो हमने रिमूव कर लेना है अच्छे तरीके से। और ये जो छिलके हैं इनको हम फिर वेस्ट कर देंगे और इससे ये होगा कि हमारी कढ़ाई की ग्रेवी बहुत अच्छी बन के तैयार हो जाएगी। तो ये हमने सब टमाटर में से छिलका निकाल लिया है। इसके बाद आपने टमाटर को एक साइड पे कर लेना है, चिकन को एक साइड पे कर लेना है और टमाटर को अच्छे तरीके से चम्मच के साथ आपने मैश करते जाना है। ये देखें जी इस तरह से आपने एक साइड पे करके और चम्मच के साथ टमाटर को मैश करना है। इससे हमारी जो चिकन की ग्रेवी है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। उसके बाद हमारे पास 2 हरी मिर्ची थी जिनको हमने फाइनली चॉप कर लिया है, वो ऐड करेंगे। 1.5 खाने का चम्मच हमारे पास खुश्क धनिया है। 1 चाय का चम्मच हमारे पास कुटी हुई लाल मिर्च है और 1/4 चाय का चम्मच हमारे पास हल्दी पाउडर है, वो हमने ऐड करना है। और उसके बाद हमने इनको अच्छे से मिक्स करना है।
इन मसाला जात से ही हमारी जो चिकन कढ़ाई का जो टेस्ट है वो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसमें हाफ़ कप के करीब ताज़ा और फ्रेश दही ऐड करना है। खट्टा दही बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, इससे हमारी जो ग्रेवी है उसमें और ज़्यादा खटास हो जाएगी, क्योंकि हमने इसमें ऑलरेडी टमाटर भी ऐड किए हैं। तो दही आपका बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए। अच्छे तरीके से इनको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसको ढक के रख देंगे 8 से 10 मिनट के लिए। दही अपना पानी छोड़ेगा और टमाटर भी, तो जो चिकन की कसर रह गई थी ना वो अब इसमें पूरी हो जाएगी और चिकन अच्छे से गल जाएगा। तो ये देखें जी, अब ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। मज़ीद हम इसमें जो लास्ट में ऐड करने वाले हैं वो है हमारे पास गरम मसाला पाउडर हाफ़ टी स्पून और 1 टीस्पून के काली मिर्च है वो ऐड करनी है। और फिर हमने इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करना है। काली मिर्च लास्ट में ऐड करने से हमारी चिकन कढ़ाई का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा होता है और कढ़ाई का कलर भी डार्क नहीं होता। तो ये देखें जी, ऑयल कितना अच्छे से सेपरेट हो गया है। ग्रेवी बहुत मज़े की बन के तैयार हो गई है। मज़ीद हमने इसमें 2 हरी मिर्चें थी जिनको चॉप किया है, अदरक जूलियन कट थी वो हमने इसमें ऐड करनी है। और उसके बाद हमने इनको 2 से 3 मिनट के लिए दम वाली आंच पे ढक के रख देना है, ताकि जो हरी मिर्च और अदरक का फ्लेवर है वो भी हमारी कढ़ाई में ऐड हो जाए और बहुत मज़े का फ्लेवर बन के तैयार हो जाएगा। तो ये थी जी हमारी आज की रेसिपी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि इस तरह चिकन कढ़ाई बनाने से आपकी चिकन कढ़ाई कैसे बन के तैयार हुई है। तो वीडियो आपको पसंद आई है तो उसको आप लाइक एंड शेयर ज़रूर, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।